जी जी। दिशा संस्थान के द्वारा आज अजमेर क्षेत्र की करीब 61 बच्चियाँ हैं जो हमारे एडीआर सेंटर में आई हैं। उनसे हमने एक प्रश्नोत्तरी कार्यशाला का आयोजन किया गया, जिसमें जो 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है और इसके अलावा जो बालिकाओं के अधिकार हैं, 24 जनवरी को जो हमने नेशनल गर्ल चाइल्ड डे बनाया, बालिका दिवस पर जो कार्यक्रम आयोजित किए, उनसे संबंधित बातें की गई। उनको जो सामाजिक बुराइयां हैं, चाहे बाल विवाह हो, चाहे दहेज प्रथा हो, दहेज मृत्यु हो, एसिड अटैक हो, बलात्कार हो, दुराचार, दुष्कर्म जैसी घटनाओं के बारे में सचेत किया, सावधान रहने की और किस तरह से कानूनी मदद मिल सकती है जिला विधिक सेवा प्राधिकरण के द्वारा, इसके बारे में उनको अवगत कराया गया। और उनके द्वारा कई क्वेरीज थी, जैसे बाल विवाह से संबंधित या जो विक्टिम कंपनसेशन स्कीम है उससे रिलेटेड या फ्री लीगल एड से रिलेटेड, तो वो उनको सभी समस्याओं का निदान किया गया और उनको उनके प्रश्नों का उत्तर कानूनी किस प्रकार से हम मदद दे सकते हैं इसके बारे में आज बताया गया। सर उनको कई थानों पे भी ले जाया गया, समझाइए महिला थाने में। जी वो कुछ अगर एक दो केस ऐसे हैं जिनमें कोई मैरिज से रिलेटेड हैं, उन पे यदि कंसिलेशन करना होता है तो उनको सजेस्ट किया गया कि वो जो वहाँ कंसिलेशन रूम है वहाँ उनसे समझाइश की जा रही है। आशा सहयोगिनी का जो पर्यवेक्षण होने जा रहा है और किस तरह की कार्यशाला चल रही है, क्या उद्देश्य? आज समस्त ब्लॉक मुख्य चिकित्सा अधिकारी और चिकित्सा अधिकारियों को यहाँ बुलाया गया, साथ ही किशनगढ़ ब्लॉक के BCMO और उनके जो PHS BHS DNO को यहाँ पर प्रशिक्षण के लिए बुलाया गया है। आने वाले समय में निरोगी राजस्थान के तहत जन स्वास्थ्य का जो एक ऐप डेवलप किया जा रहा है, जिसके माध्यम से जितनी भी इस तरह की सेवाएं फील्ड में आशा सहयोगिनियाँ दी जा रही है, जो आशा सहयोगिनियाँ फील्ड में सेवाएं देती हैं, उनका ऑनलाइन किया जा रहा है। ऑनलाइन सिस्टम के तहत जिस तरह से ऐप को वो ऑफलाइन सिस्टम में डेवलप करेंगी, उसके बारे में विस्तृत रूप से जानकारी देने के लिए हमारे बीच में जयपुर से टीम पधारी है और वो टीम के माध्यम से यहाँ पर सभी लोगों को ओरिएंट किया जा रहा है और बताया जा रहा है कि किस तरह से वो इस सॉफ्टवेयर के माध्यम से फील्ड में आशाओं को प्रशिक्षित करेंगे। और आशाएँ इस सॉफ्टवेयर के माध्यम से जब काम करने लगेगी तो जितने भी तरह के डाटा को कलेक्ट करने में जो समय लगता था PSC CSC ब्लॉक के माध्यम से जो जिला स्तर पर आती थी, वो सारा सिस्टम अब एक क्विक मेथड में आ जाएगा और जितनी भी जानकारियाँ होगी वो सॉफ्टवेयर के माध्यम से तुरंत ही हासिल हो सकेगी और उसका निराकरण भी हो सकेगा। साथ ही जिला स्तर का जो एक प्रोफाइल बनकर तैयार हो जाएगा, जिसमें ये पता चलेगा कि किस तरह की गर्भवतियों की और परिवार कल्याण की स्थिति परिलक्षित हो रही है सॉफ्टवेयर के माध्यम से, उसके आंकड़े भी तुरंत प्राप्त हो सकेंगे और उसी के अकॉर्डिंग सेवाएं उपलब्ध कराई जाएगी चिकित्सा स्वास्थ्य विभाग की। कहाँ पे होगी ट्रेनिंग? ये आज राज्य स्वास्थ्य परिवार कल्याण प्रशिक्षण केंद्र अजमेर के अंदर ही प्रशिक्षण आयोजित किया जा रहा है। लगभग 50 लोग इसमें उपस्थित हुए हैं विभिन्न ब्लॉक, और विशेष तौर से इसका एक पायलट प्रोजेक्ट जो है वो किशनगढ़ ब्लॉक में चलाया जाएगा, जिसके लिए कल वहाँ एक अलग से भी प्रशिक्षण का आयोजन किया जाएगा। आज भी उनको इसी तरह से प्रशिक्षित किया जा रहा है और कल उनको और अच्छी तरह से बताया जाएगा ताकि उनकी पूरी टीम को अवगत करा के किस तरह से सॉफ्टवेयर के माध्यम से काम करना चाहिए। जयपुर से डॉक्टर राजीव हमारे बीच में है और 2 व्यक्ति और हैं, वहाँ पर SO भी हमारे DO सेल से यहाँ उपस्थित हुई हैं और मुख्य चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी महोदय द्वारा यहाँ पर आज शुभारंभ किया गया। जिला प्रधान शिशु स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर रानू चौधरी द्वारा भी इसका शुभारंभ किया गया था। महेश बिहारी माथुर, जिला आशा समन्वयक अजमेर। इस संबंध में ज्ञापन देने आज हम यहाँ सभी इसलिए एकत्रित हुए हैं कि सरकार ने जो पॉलिसी बनाई है वो पब्लिक हित में और ठेकेदारों के हित में नहीं बनाई गई। वर्षों से सरकार का प्रोसीजर है कि वो 15% 2005 से लेकर आज तक 15% के हिसाब से बढ़ाती आई है। इस साल इन्होंने 42% एक साथ बढ़ाया है, जो इम्पॉसिबल है। इस हिसाब से यहाँ की पूर्ति होनी, इसका खामियाजा सरकार को भुगतना ही पड़ेगा। पुलिस की जो बात आई थी, किस तरह का रवैया रहता है पुलिस का? पुलिस का तो रवैया ज़बरदस्ती का रवैया है। अब मतलब दुकानों के सामने आके खड़े हो जाते हैं। एक तरफ सरकार कहती है मशीन से बिल दो, ये आधे पौन घंटे का टाइम मिलता है बिक्री का, 8 बजे दुकानें बंद हो जाती है। इसमें इस दरमियान हम क्या क्या करेंगे? उधर पुलिस को झेलेंगे, ग्राहक को झेलेंगे, क्या करेंगे? इससे रेवेन्यू की पूर्ति हो नहीं पाएगी। इसलिए एक समस्या है और इसका खामियाजा सरकार को भुगतना ही पड़ेगा। सरवर अली खंडेला। प्रश्न किसके हैं? जी सर, आज पदभार संभाले किस तरह से प्राथमिकताएं रहेंगी आपकी? प्राथमिकताओं का जहाँ तक सवाल है, पुलिस की जो प्राथमिकता पुलिस मुख्यालय ने जो तय कर रखी हैं, मेरी प्राथमिकताएं वही होंगी। उनको अच्छे ढंग से निचले लेवल तक लागू करना। और मेरी प्राथमिकता अगर आप जानना चाहते हैं तो मेरा ये प्रयास रहता है कि बदमाश को बिल्कुल नहीं बख्शना, चाहे वो कोई है।
तो मैं आपके माध्यम से यही संदेश देना चाहूँगा कि अपराधी जो है वो किसी भी रूप में बच नहीं पाएगा, सिवाय इसके कि वो अपना अपराध करना छोड़ दे। सर, पिछले दिनों जो नागौर में इंसिडेंट हुआ उसके बाद में जो यहाँ जो चारों जिले हैं, अजमेर, नागौर, तो जो कम्युनल, तो वक्त आएगा तब आपको दिख जाएगा मैं कैसे मैनेज करता हूँ। मैं आपको बता दिया कि अपराधी को बिल्कुल नहीं बख्शेंगे, चाहे कोई अपराधी हो, किसी भी टाइप का। अगर कोई आपराधिक घटना कम्युनल रूप लेके हो रही है तो उसको उसी हिसाब से हैंडल करेंगे, बट किसी भी अपराध को फैलने या बढ़ने नहीं देंगे, उसको ख़त्म करेंगे, उसको कम करेंगे। जी सर, कहाँ गए हुए थे और क्या? मेरा नाम शीतल प्रसाद खंडेलवाल है। महाशिवरात्रि की रात को हम जयपुर भोपाल वाले से इंदौर गए थे। मेरे मामेर ससुर देवलों को गए थे उनके वहाँ बैठने के लिए, और आज सुबह हम ऐसी स्लीपर बस से आए तो जैसे ही मैं अंदर घुसा तो गेट खुला था, तो मैं उस समय यह समझा कि हो सकता है कि भाई की विशेष कहीं आई हो पानी वानी डालने के लिए या कुछ करने। फिर मैं जैसे और अंदर आया तो सारे सब कमरों के सामान सब कुछ बिल्कुल बिखरा हुआ था। क्या क्या ले गए? अब एक तो जैसे चांदी का लोटा है, 15-20 चांदी के सिक्के थे। क्या एक हमने 2-3 दिन पहले अंगूठी खरीदी थी RR ज्वेलर्स से, हमारे वो साड़ी जी के लड़के की शादी उसमें देने के लिए। वो अंगूठी नहीं है, 2 कानों के टॉप्स नहीं है, एक चांदी के पायजेब नहीं है, और करीबन 1.25 से 1.5 लाख रुपए के बीच का कैश है, जिसमें 70-80 हज़ार रुपये तो मैंने ड्रेसिंग टेबल के नीचे वो जो सीट टेबल होती है स्टूल उसके अंदर रख के गया था। और 10-11 हज़ार का एक लिफाफा था, 5 हज़ार का एक लिफाफा था, और मेरी मिसेज के करीबन 30-32 हज़ार रुपये अलग से रखे हुए थे, वो भी नहीं मिले। करीबन कितने का माल है पूरा? मतलब करीब 3-3.5 लाख के आसपास का माल है। पुलिस में रिपोर्ट दे दी? हाँ, पुलिस आई थी, हम गए थे। वो बोले आप पहले एक बार तसल्ली कर लो कौन कौन सामान गया, आप हमारे को रिपोर्ट बना के आ जाओ गंज थाने पर, हम आपकी रिपोर्ट लिख लेते हैं। कौन सी जगह है ये आपकी? घर कहाँ पर है? ये प्रेम नगर 5 सागर रोड अजमेर। मामला दर्ज हो गया? हाँ, मामला तो अब जाएंगे
आप इधर आइए ना, एक साथ में रहिए आप। हाजी सैयद सगीर हाशमी अजमेर शरीफ गरीब नवाज़ की बारगाह से खुद्दाम। हुजूर गरीब नवाज़ का आज जो है 808वां उर्स है। आज से अगर चाँद दिख जाएगा तो हुजूर की जो भी रस्मात है आज चांदा से स्टार्ट हो जाती है। हुजूर गरीब नवाज़ का गुस्ल मुबारक जो 6 रोज़ तक गरीब नवाज़ की बारगाह में मज़ार शरीफ को दुहा जाता है वो आज से स्टार्ट हो जाएगा अगर चाँद दिख जाएगा। अगर कल तो वैसे तो चांदात है ही, कल से वो रस्म होगी। अगर आज चाँद होता है तो आज से तमाम रस्मात जो हुजूर गरीब नवाज़ की बारगाह में अदा की जाती हैं वो आज से तमाम रस्में स्टार्ट हो जाएंगी। और ज़ायरीन का जो मजमा आज से माशाल्लाह शुरू हो गया। हुजूर गरीब नवाज़ का जो जन्नत का दरवाज़ा है आज बारगाह गरीब नवाज़ का जो ये रास्ता है आज खोल दिया गया है। और ये जन्नती दरवाज़े की ख़ुसूसियत ये है कि ये गरीब नवाज़ के हुजूर मुबारक का किसी ज़माने में जब आप हयात थे उसका रास्ता हुआ करता था। तो गरीब नवाज़ के जो मुरीदैन थे हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काके महरुल दिल्ली, आप सबसे बड़े खलीफा हैं गरीब नवाज़ के। जो लोग इस दरवाज़े में जाया करते थे तो आप फरमाते थे कि आप बाबा की कुटिया में नहीं जन्नत में जा रहे हैं, ये जन्नत का दरवाज़ा है। तब से इसका नाम जन्नती दरवाज़ा रखा गया है। और गरीब नवाज़ के 808वें उर्स में मैं तमाम हिंदुस्तान के लिए दुआ करता हूँ कि गरीब नवाज़ पूरे हिंदुस्तान में हमारे अमन और चैन कायम फरमाएँ। हुजूर हिंदू मुसलमान में जो मोहब्बत इखलाक था पहले उसी तरीके से फिर से आप लोग आपस में मिलजुल के रहें। यहाँ से गरीब नवाज़ के दरबार से मोहब्बत का पैगाम हुजूर गरीब नवाज़ ने भी दिया और आज हम खुद्दाम भी तमाम अहले दुनिया को, हिंदुस्तान को नहीं पूरी दुनिया को अमन का पैगाम यहाँ से भेज रहे हैं। मेरा नाम सैयद सगीर हाशमी। 808वें उर्स में सुबह फजर के वक्त जन्नत का दरवाज़ा खोला गया। ये जन्नत का दरवाज़ा उर्स में 6 दिन के लिए खुलता है। ईद के दिन खुलता है, ईद की 6 तारीख को खुलता है। आपके पीर मुर्शद के उर्स होते हैं। और एक बक़रीद के दिन खुलता है। जो लोग मदीने हज पे नहीं जाते हैं वो यहाँ 7 तवाफ़ करते हैं, उनका छोटा हज माना जाता है। इस दरवाज़े में सभी धर्म के लोग एंट्री करते हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई। और हम खुद्दाम ख्वाजा उनके लिए दुआ करते हैं कि उनकी हाज़िरी गरीब नवाज़ कबूल फरमाएँ और यहाँ आने का उनको नेक सिला अता फरमाएँ और उनकी सारी खुशनुदियाँ हासिल हों और हमारे मुल्क में अमन व अमान रहे। हर तरह से दुश्मन वार करे उससे हम महफूज रहें। मैं शेख ग़ाज़ा कितने बजे खुला है? आज सुबह फजर के अंदर खुल चुका है ये दरवाज़ा। अब ये छठी शरीफ तक खुला रहेगा। खुल के बाद में दरवाज़ा बंद कर दिया जाएगा। हाजी मोहम्मद आरिफ चिश्ती, प्रेसिडेंट, साबिक प्रेसिडेंट अंजुमन यादगार चिश्तिया शेख ज़ादगान।